हेलो गाइज, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो एंड यू आर वाचिंग एनजी एक्सपेरिमेंट। सो गाइज, जैसा कि आपने इंट्रो में देखा, आज हम बनाने वाले हैं एक शानदार सी डर्ट बाइक। सो चलिए शुरू करते हैं आज का ये धमाकेदार वीडियो। लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक जरूर से कर दें और इस वीडियो को जरूर से पूरा देखें गाइज, और अपना वॉच टाइम जो है जल्दी से जल्दी कंप्लीट हो जाए, ताकि और अपना जो चैनल है मोनेटाइज हो जाए और ऐसे ही मैं शानदार से प्रोजेक्ट ला पाऊँ। सो चलिए शुरू करते हैं आज का धमाकेदार वीडियो और आप कर दिए इसको शेयर। सो चलिए शुरू करते हैं।
गाइस कटिंग कर रहा था, ग्राइंडर से कट लग गया हाथ पर। तो आप जब भी कटिंग करें तो बड़ों की निगरानी में ज़रूर से करें, ऐसे काम अकेले नहीं होते। ओके गाइस, तो अब अपन इसको वेल्डिंग कर देते हैं। ये वाला स्विंग आर्म अपनी चेचिस से, और हमने एकदम सूत वगैरह मिला लिया है। तो अब ये गाड़ी एकदम एक्यूरेट लगेगी, और इसके बाद में अपन इसका सॉकर का सिस्टम करेंगे। सो चलिए इसको वेल्डिंग कर देते हैं पहले, ये यहाँ से, और उसके बाद में इसका सॉकर वगैरह का सिस्टम करते हैं।
गाइस अपनी गाड़ी लगभग बनकर रेडी है और हमने यहाँ पर कुछ सिस्टम चेंज किया है। यहाँ पर हमने यहाँ वाला पाइप जो है हटा दिया है उसको कट करके, और यहाँ पर हमारी मोटर जो है बाहर आएगी थोड़ी सी, और वहाँ पर हवा भी मिलेगी अपनी मोटर को। और यहाँ इसलिए हटा दिया बिकॉज वो जो है यहाँ वाला हिस्सा थोड़ा बड़ा लग रहा था और वो सीट वगैरह पूरा सिस्टम खराब हो रहा था, इसलिए हमने यहाँ से सिस्टम वो पाइप वगैरह हटा दिया है और उसको छोटा कर दिया है और मोटर थोड़ी सी बाहर आ जाएगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और एकदम डर्ट बाइक जैसी लग रही है, काफ़ी अच्छी लग रही है। देख के बताना गाइस, कमेंट जरूर करना कैसी लग रही है। मुझे तो बहुत प्यारी लग रही है, बाकी अब मैं बैठकर देखता हूँ कैसी लगती है। यहाँ पर हमने यहाँ इसके अंदर होल कर दिए हैं और एक यहाँ से होल होगा और इधर से होल होगा, ताकि यहाँ से अपना शॉकर जो है इसके अंदर सेटअप हो सके और टाइट हो सके। और यहाँ पर एक सीट लग जाएगी और पीछे यहाँ एक सीट लग जाएगी और यहाँ हमारी मोटर आ जाएगी और यहाँ पर हम 160 वोल्ट की बैटरी लगाएंगे और काफ़ी कुछ अच्छा होने वाला है। तो चलिए इसके ऊपर बैठ कर देखते हैं अपन। सोकर भी अच्छे काम कर रहे हैं गाइस। देख के बताओ गाइस कैसी लग रही है। लाइक जरूर करें गाइस वीडियो को, और मुझे तो काफ़ी अच्छी लग रही है। सो चलिए आज की वीडियो यहीं ख़त्म करते हैं और बाकी का हम सेकंड पार्ट के लिए रखते हैं, ताकि अपना भी कुछ वॉच टाइम वगैरह कंप्लीट होते रहे। वीडियो को जरूर से देखें, आप इस वीडियो को कंप्लीट वीडियो देखें और वीडियो को लाइक करें गाइस, और एक शेयर जरूर से कर दें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।